सबसे पहले ये लड़की एक चश्मा पहन लेती है और फिर इस पर थोड़ा सा पानी छिड़क कर एक पुतले को खड़ा कर देती है। ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई ग्लास साफ कर रहा। इसके बाद ये लड़की अपने पति के माथे पर एक खिलौने वाली कार को रखकर इसके साथ एक पुतले को भी खड़ा कर देती है। तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई बच्चा खेल रहा। लेकिन लास्ट वाला तो आपका दिमाग हिलाकर रख देगा। और वो देखने से पहले एक तरफ है दूध और दूसरी तरफ शराब। तो आप किसको चुनोगे? दूध को चुनने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े वीडियो से दूरी बनाएं। लास्ट में ये लड़की अपनी बाजू पर ब्लैक कलर से लकीर खींच लेती है और फिर छोटे छोटे व्हाइट टिक लगा देती है और कुछ बाइकर्स को भी खड़ा कर देती है। तो ऐसा लग रहा है जैसे कई सारे लोग राइड